हाय फ्रेंड्स, मैं आपको बताऊंगा आज सबवे सफ़र हैक डाउनलोड कैसे करते हैं। आइए जानिए। जाइए अपने गूगल पे, सॉरी नेट ओपन है। फिर यहाँ पे टाइप कीजिए आप सबवे। सफ़र हैक मोड APK। फिर यहाँ पे आप सर्च मारिए। फिर देखिए आपके पास डाउनलोड सबवे सफ़र बहुत ज़्यादा है। डाउनलोड सबवे सफ़र मोड APK V191.2 अल्टीमेट एवरीथिंग्स। डाउनलोड सबवे सफ़र मोड अल्टीमेट कोइंस की 1.9 फॉर एंड्रॉयड। आप अपने वर्जन के हिसाब से करेंगे। मैं वर्जन 1.91 के हिसाब से करूँगा। फिर आपने नीचे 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 जाना है। फिर यहाँ पे आपको डाउनलोड APK का आ जाएगा। APK डाउनलोड APK आ जाएगा। इस पे आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक के बाद आपको ऐसा आएगा, डाउनलोड कर दें। डाउनलोड आपके यहाँ पे होने लगी है डाउनलोड। बस फिर डाउनलोड होती है, हो रही है। बस दोस्तों, आपने ऐसे ही डाउनलोड करना है। ओके, थैंक्स, बाय। मेरे चैनल को सब्सक्राइब वगैरह ऐसी वीडियो देखने के लिए। अगली बार मैं COC, मेरे पिछले चैनल में बताया गया है COC के हैक वर्जन कैसे डाउनलोड करते हैं। मैं अगली बार मैं COC के बताऊंगा। इसलिए बाय गाइस।